बताओ ये नस्ल कौन सी आ गई? ये आगे सर जी शुद्ध साहिवाल में मिनी गौ माता। मिनी गौ माता, स्वामी गौ माता आ गई भाई हाँ साहब। जी। बच्चे के साथ में बछड़ी है जी, कल ही बछड़ी को जन्म दिया बछड़ी है। वाली गौ माता ताजा ब्याई हो। तू कोई दूध चेक करेगा तो अभी सर ये ताजा ब्याई, कल की ब्याई हुई तो भी 14-15 किलो खीस है जी। ठीक है जी। कीमत क्या रखी है भाई साहब? कीमत है जी मात्र 65,000 में, 500 किलोमीटर का ट्रांसपोर्ट फ्री है जी। जो फार्म पहले उसको छूट वगैरह काट के उसको मात्र 58,000 रुपए की। मात्र 58,000 रुपए में। हाँ जी। कौन से फार्म पे गौ माता खड़ी है? ये सिद्ध डेयरी फार्म मंडी पीलीबंगा में खड़ी है जी। और मोबाइल नंबर? 63 754 50 727। आधार कार्ड भेजो। गाय आपके घर पे कैश ऑन डिलीवरी हाँ के जी। किंग विक्रम सिंह।